اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سامعین گرامی آپ کے سوالات کے جواب کے لیے ہم آپ کے سامنے موجود ہیں اور اس وقت ہمارے سامنے جو سوال لایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اتنے مظالم انسانیت پر ہوتے دیکھ کے اللہ کیوں خاموش ہے اتنے مظالم انسانیت پر ہوتے دیکھ کے اللہ کیوں خاموش ہے دیکھیے یہ سوال جو ہے یہ بھی اسی نوعیت کا ہے کہ جہاں پر پروردگار عالم سے ایسی توقعات رکھی جا رہی ہیں کہ جو مقصد تخلیق انسان اور مقصد آزمائش کے بالکل خلاف ہیں ذہن میں الجھن یہ پیدا ہو رہی ہے کہ انسان انسان کو کھا رہا ہے ہزاروں لوگوں کے حقوق غصب ہو رہے ہیں ہزاروں لوگوں کے حصے کا اناج ضائع ہو رہا ہے ہزاروں لوگ افلاس اور غربت میں روز افزوں اضافے کی وجہ سے اپنی زندگی سے عاجز ہو گئے یا اور اس طریقے کے اب ظلم گنوائے جائیں تو بہت ہو جائیں گے تو اتنے ظلم جو ہو رہے ہیں ان کے عوض یا ان کے رد عمل میں اللہ کی طرف سے کوئی فوری اقدام چاہتے ہیں کہ کوئی فوری اقدام ایسا ہو کہ ان سب چیزوں کا سد جواب کر دیا جائے یعنی اگر ہم ان سے یہ پوچھیں کہ بھائی اللہ خاموش ہے تو آپ کیا چاہتے ہیں اللہ کیا کرے تو وہ یہی جواب دیں گے کہ بھائی ظالموں کو تباہ برباد کر دے یا ان کی وہ قوتیں سلب کر دے جن سے وہ ظلم کر رہے ہیں جن کے حقوق چھینے گئے ہیں وہ ان کو واپس دلا دے یا اور وغیرہ وغیرہ جو بھی اس کے ذہن میں تو بات صرف اتنی ہے کہ یہ خیال اور یہ توقعات پروردگار عالم سے پیدا ہونے کی وجہ کیا ہے اگر یہ توقعات صحیح اور جائز ہیں تب تو پھر واقعی میں پروردگار عالم کو وہ کرنا چاہیے جو یہ سوچ رہے ہیں لیکن اگر صحیح نہیں ہیں تو کیوں صحیح نہیں اگر لوگ اتنا علم رکھتے ہیں کہ انہیں یہ معلوم ہوتا کہ انسان جو مکمل طور سے پروردگار عالم کی گرفت اور اس کی قدرت کے دائرہ کار کے اندر ہے باہر نہیں جا سکتا نہ اس کی گرفت سے نکل سکتا ہے تو کیوں اللہ اس کو چھوٹ دیے ہوئے ہے ظلم کرنے کی لوگ یہ علم حاصل کر لیں کہ اس چھوٹ میں کوئی مصلحت اس کی کوئی وجہ اس کا کوئی بھی ایسا مقصد ہے کہ جو آسانی سے قبول کر لیا جائے تو ہمیں
ये जानना पड़ेगा कि ये इंसान जो इस तरह कब्जा कुदरत में, इस तरह अल्लाह की गिरफ्त में है, उसको मोहलत आज़ादी अमल एक बहुत ही महदूद मुकर्रर अरसे के लिए क्यों दिया गया है, और इसमें उसको इस बात की छूट और इजाजत क्यों दी गई है कि जो चाहे करे। तो ये बात उसी वक्त समझ में आएगी कि जब हम हयात इंसानी अरसा हयात मादी जो दुनिया में हमें मिला है उसके मकसद को समझें। तो हम पहले इस मकसद को समझाएंगे, फिर उसके बाद इंसान और दीगर मखलूकात जिनको इस तरह आज़ादी अमल नहीं है उनका मुवाजना करेंगे। और ये दो उमूर जब हमारे सामने से इस तरह वाजे हो जाएंगे कि अब हमें इन मामलात में कोई शक व शुबा ना रहे, तो फिर ये सारे सवालात जो हैं ये खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। तो देखिए, हम पहले तो कुछ हवाले और इस्तदलाल कुरान से पेश करना चाहते हैं और चाहते हैं कि तरतीब हमारी बहरहाल यही रहे जिस तरतीब से हम जवाब देना चाहते हैं। इरशाद रब्बुल इज्जत है कि तबारक लजी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्ली शयइन क़दीर निल लजी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। बाबरकत है वो ज़ात जिसके कब्ज़े कुदरत में पूरी कायनात की हुकूमत है। यहाँ पर उसके इख्तियार का तस्करा किया जा रहा है कि पूरा इख्तियार रखता है, ऐसा नहीं है कि मजबूर है या कहीं उसके इख्तियार और कुदरत में कोई कमी है। उसके यदि कुदरत में पूरी हुकूमत है, पूरा मुल्क है, आलम मौजूदात उसका दस्त निगर है। और उसके बाद फिर कहा जा रहा है कि वह आला कुल्ल शयइन क़दीर, वह हर चीज़ पर क़ादिर भी है जो चाहे कर सकता है। ये जो आप कह रहे हैं कि क्यों नहीं सजा देता, उसके जवाब में वो कह रहा है कि हाँ वो दे सकता है, ऐसी बात नहीं है कि ना दे सकता। लेकिन उसके बाद जो वो आज़ाद कर रहा है वो ये कह रहा है कि निल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता, वो खुदा वो है कि जिसने मौत और हयात को खल्क किया है, यानी आपके लिए एक अरसा हयात भी मुतय्यन किया है और उसके बाद उस अरसा हयात का इख्तिताम भी तयशुदा है। अब वैसे तो इस आयत में कैफियात मौत और कैफियात हयात का वजूदी होना साबित किया गया है, लेकिन वो हमारा काम इस वक्त नहीं है, ना इस वक्त हमारा वो मौजू है। हम इस वक्त जहाँ ले जाना चाह रहे हैं वहाँ तक चलें। उसके बाद कहा कि ये जो हमने अरसा हयात तुम्हारे लिए खल्क करके दिया है और ये जो कैफियत मुतय्यन की है जिसे तुम हयात दुनिया या जिंदगी कहते हो, इसका एक मकसद है, बेमकसद नहीं है। वो क्या है? लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो ये है कि हम तुमको हुस्ने अमल में आजमाना चाहते हैं। तो क्या हुआ आजमाना? किसको कहते हैं? इम्तिहान लेने को। तो मकसदे हयात दुनिया इंसान के लिए क्या है? आजमाइश है, परवरदिगार आलम की तरफ से आजमाइश है। अब ये जो जहन में आता है कि वो हाथ क्यों नहीं पकड़ लेता, तो अब इसको इस तरीके से समझें कि इम्तिहान जब हम अपने माशरे में कुछ तालिबे इल्मों को इम्तिहान के लिए तैयार करते हैं और इम्तिहान के कमरे में भेज देते हैं, तो जितनी देर
वो पर्चा देते हैं, जितनी देर वो इम्तिहान देते हैं, 2 घंटे 3 घंटे 5 घंटे जो भी हमने उसका अरसा मुकर्रर कर लिया है, क्या हम ऐसा करते हैं कि उस अरसे में उनसे बातचीत शुरू कर दें? अगर वो गलत लिख रहे हैं तो उनका हाथ पकड़ लें, अगर वो सही लिख रहे हैं तो उनको वहीं जाके साक्षी देना शुरू कर दें, या और इस तरह की कोई चीज जिसका ताल्लुक इम्तिहान से है, वहां उन्हें इस बात की आजादी होती है कि जो कुछ उनको याद है या जिस तरीके से वो अपना माफी जमीर बयान करना चाहें ना बयान करना चाहें, इस हद तक उनको आजादी दी जाती है। हाँ, कुछ चीजें हैं यकीनन आपके जहन में यहां पर एक बात आई होगी कि अगर एक तालिब इल्म क्लास के कमरे में नकल कर रहा है तो वहां तो उसको पकड़ लिया जाता है, तो वो मसला क्या है कि वो एक ऐसी चीज है कि जिसका ताल्लुक इम्तिहान के कवायद वाबित से नहीं है, एक चीज। दूसरी चीज ये कि वो मुमतहिन जो इम्तिहान ले रहा है वो डरता है कि अगर तालिब इल्म पर्चा दे के नकल करके भेजने के बाद सही एक दफा मेरे हाथ से निकल गया तो दोबारा मेरे हाथ में नहीं आएगा। लेकिन अल्लाह का मामला ऐसा नहीं है, अल्लाह के हाथ को ऐसा कोई डर नहीं कि कोई उसके हाथ से निकल जाएगा। बहरहाल ये इजाफी बात आ गई, फिलहाल आप इसको उसूली तौर पर समझें सर, यानी जब तक उसको दौरे इम्तिहान से दौरे आजमाइश से गुजारा जा रहा है जब तक उससे कोई पासपोर्ट नहीं होती, बाद में नतीजा निकाला जाता है, बाद में डिग्री दी जाए ना दी जाए जो भी हो वो सब बात की बातें, जब तक वो कमरे इम्तिहान में है उस वक्त तक उसको उस अमल की आजादी है कि जिसका ताल्लुक इम्तिहान से है। अब जब परवरदिगार आलम कह रहा है कि हमने मोहलत हयात आजमाइश के लिए दी है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी पूरी मोहलत हयात अरसे हयात जो है वो एग्जामिनेशन हाल है, इसमें हमको एक आजमाइश के लिए भेजा गया है। तो अब अगर आजमाइश के दौरान बासपुर शुरू हो जाए, अमल की बासपुर और अमल के ऊपर रोक टोक शुरू हो जाए तो अमल की आजमाइश मुमकिन नहीं है। जब अमल की आजमाइश के लिए हमको भेजा गया है तो फिर हमें अमल की आजादी भी होना चाहिए, मजबूर करके आजमाइश नहीं हो सकती। हम ये देखते हैं कि यह हालत है इंसान की, और जो दीगर मखलूकात हैं जिन्हें अक्ल नहीं दी गई है उनके बारे में इरशाद रब्बुल इज्जत क्या है, वश्शम्सा वल कमरा वन नजूमा मुसख़रातिन बिअम्र, सूरज चांद सितारे सब उसके अम्र से मुसख़र हैं। तो देखिए तमाम मखलूकात कुदरत खुदावंदी से मुसख़र हैं, तस्खीर में है, उनको आजादी अमल नहीं है, और इंसान वो है कि जिसको आजादी अमल है, क्यों कि उनकी तख्लीक का मकसद आजमाइश नहीं है, इंसान की तख्लीक का मकसद आजमाइश है, वरना जो जात सूरज को मसख़र कर सकती है, जो जात पूरे निजाम कायनात को मसख़र कर सकती है वो खाली एक इंसान को मसख़र नहीं कर सकती, इंसान को मसख़र करके मजबूर कर दे इताअत और फरमाबरदारी की जिंदगी गुजारने पर, ये उसके लिए क्या मुश्किल। लेकिन मकसद इंसान को खल्क करने का ये नहीं है, इंसान को खत्म करने का मकसद यह है कि उसको पहले पूरी आज़ादी अमल दे दी जाए, पूरी उसकी रस्सी दराज कर दी जाए और उसके बाद उस देखा जाए कि उसने मैदान अमल में क्या कारगुजारियां अंजाम दी हैं, मजबूर करके नहीं किया जा सकता। इसके बरखिलाफ जैसा कि अभी हमने कहा कि दीगर मखलूकात मुसख़र हैं,
जो परवरदिगार आलम ने उनके लिए कवायद और जवाबित मुकर्रर किए हैं वो जर्रा बराबर उससे नहीं हट सकते, और इंसान को जो कवायद और जवाबित बना के दिए हैं उसको इख्तियार है जितना चाहे उनको छोड़ दे, जुल्म से मना किया गया जितना चाहे जुल्म कर ले, हक तरफी से मना किया गया जितनी चाहे हक तरफी कर ले। ये उसको आजमाइश के लिए छोड़ा गया है और उसने आजमाइश के लिए छोड़ा है, वो जो जब चाहे पकड़ सकता है, उसको कोई खौफ नहीं है कि मेरे हाथ से ना निकल जाए। इसके बाद आप ये देखें कि वो मखलूकात के जो मुसख़र हैं और सिर्फ उसी दायरे में अपनी जिंदगी को गुजार सकती हैं जो उनकी जबिल्लत के तौर पर परवरदिगार आलम ने उनके लिए तय कर दिया है। वो इस तस्खीर में परवरदिगार आलम से कितनी राजी हैं, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, जो जमीन व आसमान में है सब अल्लाह की तस्बीह कर रहा है, गो के वो मुसख़र हैं उनको आज़ादी अमल नहीं है, लेकिन इस तस्खीर में उनको इतनी लज्जत है और इतनी परवरदिगार आलम की नेमतें, परवरदिगार आलम की तरफ से दी हुई नेमतें हयात का इतना एहसास है कि वो ज़बान हाल और ज़बान मकाल से तस्बीह परवरदिगार आलम कर रहे हैं। और एक इंसान है कि जिसको पूरी आज़ादी दी हुई है लेकिन उसके बावजूद वो मासियत कर रहा है और ऐसी ऐसी मासियतें कर रहा है कि अगर थोड़ी देर के लिए मान लिया जाए कि वो जो आप कह रहे हैं कि अल्लाह खामोश क्यों है, चलो खामोश नहीं पकड़ ले मार दे और क्या करेगा भाई जालिम को कि रूह कब्ज कर ले या और उसके ऊपर पत्थर गिरा दे कुछ भी कर दे। लेकिन मसला ये है कि ये दुनिया जिसकी तख्लीक एक इम्तिहान के कमरे के की तरह एक एग्जामिनेशन हॉल के तौर पर हुई है, क्या इसमें इतनी गुंजाइश और इस्तेदाद है कि इस दुनिया में रह के हुस्ने अमल में आजमाइश के अरसे में मासियतें और गुनाह करने वालों को सजा या नेकियां करने वाले को जजा दी जा सके। ये दुनिया जो है इसमें इतनी सलाहियत ही नहीं, इतनी इस्तेदाद ही नहीं है, ये सिर्फ दारुल अमर है, दारुल जजा बनने की इसमें सलाहियत ही नहीं। आप कह रहे हैं ना दुनिया में सजा दे दे, दुनिया में सजा कैसे दे दे, दुनिया में इतनी सलाहियत नहीं है कि वो दारुल जजा बन सके। दुनिया सिर्फ दार आजमाइशी बनने की सलाहियत लेकर पैदा हुई है, इससे ज्यादा इसमें गुंजाइश ही नहीं है। मसलन एक शख्स है, उसने 1000 आदमियों को मार दिया, 100 आदमियों को मार दिया, 50 आदमियों को मार दिया। अब आप चाहते हैं कि उन बेगुनाहों के कत्ल की इसको सजा दें दुनिया में, दुनिया में क्या कर सकते हैं, एक दफा मार सकते हैं आप उसको, उसने 100 को मारा था आपने उसको एक दफा मार दिया तो 99 की सजा रह गई, एक ही की सजा मिली। एक शख्स ने लाखों इंसानों के हुकूक गस्प करके अरबों खरबों रुपया जमा कर लिया, अब अगर आप में इतनी ताकत है कि आप उससे वो सारा रुपया छीने और उन तमाम लोगों तक पहुंचा दें जिनका वो हक था, तो क्या इसकी सजा पूरी हो गई? इसकी सजा तो फिर भी पूरी नहीं हुई। या एक शख्स ने दुनिया में हजारों लोगों की इस्लाह अमल कर दी, अब क्या आप दुनिया में उसको उसकी जगह दे सकते हैं? परवरदिगार आलम ने सूरह 3 में कहा, लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम सुम्मा रददनाहु असफला साफिलीन इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति फलहुम अजरुन गैरु ममनून। अल्लाह मंजिल तख्लीक पर
इंसान को पैदा करने में, इतना लतीफ और करीम है कि आला तरीन बेहतरीन ऐसा ने तकलीम बखल किया। इंसान इतना नाशुक्रा है कि उस अजीम नेमत को मलियामेट करके पस्ती की इंतहा तक जाता है। लेकिन कुछ लोग नहीं जाते, वो कौन है? जो ईमान भी लाते हैं, आमाले साले भी अंजाम देते हैं। तो ईमान और आमाले साले अगर अंजाम दें तो पहला लुत्फ इलाही तो ये था कि ऐसा ने तकवीम का खल्क किया था। अब दूसरा लुत्फ इलाही क्या है? फलहुम अजरुन गैरु ममनून, उनका अजर वो है जो कभी खत्म ही नहीं होगा। तो वो अजर देने वाला कि जिसके अजर की हद दो इंतहा ना हो, उसके अजर से महजूज होने के लिए, उसका हज उठाने के लिए कोई ऐसी जिंदगी चाहिए है कि जो खुद कभी खत्म ना हो। अगर जिंदगी खत्म हो गई तो अजर हमेशा बाकी कैसे रहेगा? तो अजर के हमेशा बाकी रहने के लिए जिंदगी का हमेशा बाकी रहना जरूरी है, और यह सलाहियत इस दुनिया में नहीं है कि जिंदगी हमेशा बाकी रह सके। यहां इन्हितात और जवाल पजीरी जो है वो जुज्वे लायनफक है। तो अब परवरदिगार आलम की गिरफ्त से ना कोई बाहर निकल रहा है और ना ही उसको इस बात का खौफ है कि ये मेरे कब्जा कुदरत से निकल जाएगा, ना उसके यहां इस बात का इम्कान है कि जो जुल्म और तशद्दुद उसने किए हैं या जो नेकियां की हैं उनका कोई रिकॉर्ड गड़बड़ हो जाएगा, ना उसके यहां किसी और किस्म की बेएतदाली का और वादा खिलाफी का इम्कान या गुंजाइश है। अब अगर उसने कहा कि हमने हुस्ने अमल में आजमाइश के लिए तुमको मोहलत दी है तो दे दी, अब उसमें वो अपनी तरफ से किसी किस्म की कोई बदनुमानी माजल्ला नहीं कर सकता है। तो बदनुमानी ना हो और एक बात जो तय है उसके मुताबिक काम होता रहे, तो उसका तकाजा यही है कि उसने अमल में आजमाइश के लिए छोड़ा है, उसने अमल के लिए मकाम अमल के ऊपर परवरदिगार आलम ने छूट दी है तो दी है। अब उस छूट को वो वापस नहीं लेना चाहता न लेगा, बल्कि पूरी छूट है, आप जितना चाहें जुल्म करें, जितना आपके अख्तियार में है, पूरी आलम इंसानियत को अगर तबाह कर सकते हैं तो आप कर डालें, क्योंकि अल्लाह के पास वो कुदरत मौजूद है कि बड़े से बड़े जुर्म की सजा देने के लिए एक ऐसा आलम है जिसमें इस्तेदाद मौजूद है कि बड़े से बड़े जुर्म की सजा दे दी जाए, और वो आलम ऐसा मौजूद है कि जिसमें बड़ी से बड़ी नेकी का अजर दे दिया जाए। तो जब ये चीज़ अल्लाह के पास इंतजाम भी मौजूद है, उसका वादा भी सच्चा है और उसका उसूल भी टूटने वाला नहीं है, और फिर उस उसूल में कोई खराबी भी नहीं है, तो ऐसी सूरत में हम ये क्यों तवक्को रखें कि परवरदिगार जालिम को दुनिया में सजा दे? और यही आपके सवाल के जवाब का लुबे लुबाब है। यहाँ पर हम आपके जवाब को खत्म करते हैं। वस्सलाम।